अगर आपकी हिंदी अच्छी है तो इंग्लिश अपने आप अच्छी हो जाएगी। इंग्लिश को लेके घबराना नहीं है, डरना नहीं है, बहुत ज्यादा सोचना नहीं है। जी हाँ दोस्तों, टुडे यू विल बी सरप्राइज्ड व्हाट आई एम गोइंग टू शेयर विद यू। यस, देयर आर 5 इंग्लिश वर्ड्स व्हिच हैव हिंदी ओरिजिन। जी हाँ दोस्तों, 5 ऐसे अंग्रेजी के शब्द बताने जा रहे हैं जो हिंदी से बने, यानी हमारी भारतीय भाषाओं से लिए गए। आइए देखते हैं कौन कौन से। लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो। फर्स्ट वर्ड बैंगल। बैंगल मीन्स चूड़ी, ये तो हम सब जानते हैं। ये इंग्लिश का बैंगल हिंदी के बांगली से बना हुआ है। बांगली मतलब होता है ऐसा सामान जो गोल हो, जिसे हाथों में पहना जाए, यानी कि सर्किल शेप हो, उसे हिंदी में बांगली कहा जाता है। उसी से बना है बैंगल। बांगली ही आगे चलकर चूड़ी कहा जाने लगा। दूसरा वर्ड है चिट। चिट मतलब पर्ची या स्लिप। चिट जो है हिंदी के चिट्ठी से बना है। जी हाँ दोस्तों, चिट्ठी में कोई संदेश, कहाँ तुम चले गए, या चिट्ठी आई है, ऐसे गाने तो सुने हैं ना, उसी चिट्ठी से बना है चिट। देखिए कितना इंटरेस्टिंग है ना, कि कैसे कैसे हिंदी से इंग्लिश में चला जा रहा है। ये सब 1780 के आसपास की बातें हैं। नेक्स्ट वर्ड है कुशी। कुशी हो सकता आपके लिए नया वर्ड हो। कुशी का मतलब है कंफर्टेबल, आरामदायक, खुशहाल। उर्दू में एक वर्ड है खुशी। खुशी, देखिए उर्दू हिंदी में ज्यादा फर्क थोड़ी है। उर्दू दाहिनी तरफ से लिखी जाती है और हिंदी बाएं तरफ से लिखी जाती है ना, ये सब सगी बहनें हैं, मौसी कह सकते हैं। तो खुशी जो है उससे बना है इंग्लिश का खुशी। इसका मतलब है कंफर्टेबल सिचुएशन। नेक्स्ट वर्ड है पैलेंक्वीन। पैलेंक्वीन का मतलब होता है पालकी, और पालकी से ही बना है पैलेंकिन। देखिए ये तब की बात है जब हमारा देश अंग्रेजों का गुलाम हुआ करता था, और अंग्रेज तो बहुत चालाक है ना, उन्होंने क्या किया, अपनी लैंग्वेज को डेवलप करने के लिए हमारी भाषाओं से ढेरों शब्द अपनी डिक्शनरी में शामिल कर लिए, और अब हम उनको रटते हैं कि भाई इंग्लिश में ये कहते हैं। अरे भाई, वो हमारा हिंदी का है, हमारा हिंदी है, हिंदी से ले गए वो, लेकिन हम उन्हें रट रहे हैं। थोड़ी सी जानकारी बढ़ा ले तो हमारे नॉलेज में इजाफा हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड है शैम्पू। हालांकि इस पर हमने 6 महीने पहले शॉर्ट वीडियो बनाई हुई है। शैम्पू हिंदी के चंपी से बना हुआ है। जी हाँ दोस्तों, चंपी मतलब होता है तेल मालिश करना सर पे, और चंपी बाद में चंपू बना, और चंपू से इंग्लिश में हो गया शैम्पू। तो दोस्तों इस तरह के ढेरों हिंदी वर्ड्स हैं जिनसे इंग्लिश वर्ड्स बने हुए हैं। आपको कोई ऐसा इंग्लिश वर्ड याद आ रहा है जो हिंदी से बना है तो कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। शुक्रिया दोस्तों।